हेलो। हेलो। हाँ जी, नमस्कार जी, क्या हाल चाल है? हाँ नमस्कार भैया, नमस्कार भैया। एक्चुअली मेरी मिसेज को कुछ दिक्कत हो रही है, मैंने सोचा बताइए। एक बार आपसे बात करा जी दूं, जी ज्यादा सही है। जी जी जी। हेलो। हेलो, नमस्ते जी। नमस्ते भैया। जी। भैया एक्चुअली क्या है ना, मेरे को कफ बहुत बनती है, आपकी बहुत एज कितनी ज्यादा। है? मेरी 39 एज है। और वेट कितना है? वेट 70 होगा। हाइट कितनी है? हाइट 5'3" समथिंग। वेट 70 बताया ना? हाँ जी भैया। आप पानी कितना पीते हो दिन में? दिन में पानी का कोई ऐसे आइडिया नहीं, कभी कम भी हो जाता है, कभी ज्यादा हो जाता है। वैसे मैं गर्मियों में मई जून में कितना पीते हैं? थोड़ा ही, ज्यादा नहीं, गर्मियों में। 4 5 6 गिलास, 5 6 7 गिलास। और चाय कितनी पीते हैं? चाय 2 टाइम्स, एक सुबह एक शाम में। चाहे गर्मी हो या सर्दी हो? हाँ जी, हाँ जी। सर्दी में पानी कम हो जाता है। और हाँ, पानी कम हो जाता है, ऑब्वियसली विंटर्स में पानी कम हो जाता है। आजकल कितना चल रहा है? आजकल भी ऐसे ही चल रहा है, 5 6 गिलास हो ही जाता है। आप खाने के साथ पानी पीते हो? नहीं नहीं, खाने के साथ पानी नहीं पीती। कितनी देर बाद पीते हो? थोड़ी देर बाद, आधे घंटे बाद कोशिश करती हूँ, आधे घंटे बाद। एक तो खाने के साथ पानी पीना शुरू कर दो, खाने के बाद पानी पीना बिल्कुल बंद कर दो। अच्छा। खाने से पहले पानी पियो 1 घंटा पहले, या खाने के हाँ। साथ पियो। तो अगर आप अच्छा। खाने के से पहले 1 घंटा पीते हो और खाने के साथ पीते हो तो 2 गिलास हो गए। 3 बार खाना हाँ। खाओगे तो 6 गिलास हो गए। इसके अलावा पानी ना पियो। आप इतना ही पीते अच्छा। हो, 5 6 गिलास ही पीते हो। 5 6 गिलास से आपका जी काम जी चल जाएगा। जी जी जी। खाना अच्छा। खाते खाते बीच बीच में पानी पियो। खाने के बाद में नहीं पियोगे तो उससे एनर्जी बढ़ेगी। अच्छा। और एनर्जी बढ़ने से कोल्ड एंड कफ नहीं होगा, क्योंकि शरीर में फिर पानी यूज होना शुरू हो जाएगा। अभी क्या है, पानी शरीर यूज स्टोर कर लेता है, आपका डाइजेशन स्लो हो जाता है। अच्छा। तो ये करिए। और बाकी वॉक एंड रेस्ट होता है, वो इनको पता ही है, 5 मिनट चलना है, 5 मिनट रेस्ट करना है, दिन में 15 बार कम से कम करिए। और घर अच्छा। में जो अच्छा। काम करते हैं उसको मत गिनिए कि आप चल रहे हो। अच्छा। अच्छा। उसके अलावा जब भी 5 मिनट चलो, घर के अंदर आराम से चलना है, 5 मिनट चलने के बाद 5 मिनट लेट जाओ। अच्छा। और इसको करो, कोल्ड एंड कफ बंद हो जाएगा। और अगर नहीं हो तो 1 हफ्ते में आपको रूटीन दोबारा भेज दूंगा। वैसे तो इनके पास है, पर फिर भी मैं दोबारा भेजना है तो दोबारा भेज देता हूँ। या अपने ठीक है। व्हाट्सएप नंबर से आप हाई करके भेज देना, मैं भेज देता हूँ। तो हाँ हाँ। उसमें आप उसको फॉलो करो। उसमें हफ्ते में 1 दिन पानी बिल्कुल छोड़ना होता है। और चाय हो सके अच्छा। तो चाय बिल्कुल जीरो कर दो, चाय बंद कर दो। चाय चाय बंद बंद कर, कर दे। हाँ, चाय का कोई फायदा नहीं होता। चाय को कभी इन्फ्लेमेशन ज्यादा हो ना, कभी ज्यादा खा लें कुछ, तब होता है। तो आप अगर इसको फॉलो करोगे तो आप 2 किलो पर मंथ वेट भी कम हो जाएगा आपका। तो आपका वेट भी करीब अच्छा। करीब मेरे ख्याल से 10 12 किलो ज्यादा ही है। ज्यादा है वेट। हाँ, तो वेट भी आपका 2 2 किलो कम होता रहेगा, तो 6 7 8 महीने में बराबर हो जाएगा। कम से कम 5 6 किलो भी कम हो जाएगा तो आपको काफी अच्छा लगेगा। अच्छा। अच्छा। ठीक है डॉक्टर साहब, करके तो इसको देखती हूँ। फॉलो करिए अच्छे से। तो आप व्हाट्सएप इन्हीं से ले लेंगे या मैं दूं? नहीं, मैं इनसे ले लूंगी, अपने हस्बैंड से। हाँ, तो 3 मील्स वाला ले लीजिए, इनके पास होगा। अगर नहीं होगा तो मैं इनको भेज रहा हूँ, तो ये दे देंगे आपको। ठीक। थैंक यू डॉक्टर साहब। हेलो।